अगर आपको कोई सा भी फ़नी साउंड्स आपकी वीडियो में यूज़ करना है नॉन कॉपीराइट वाला, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कहाँ ये सब मिलेगा। कोई सा भी सैड हो, हैप्पी हो, कोई सा भी आप टोन वहाँ से ले सकते हो। तो आ जाओ दिखाता हूँ कहाँ आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों को क्रोम में चले आना है। क्रोम में आने के बाद आपको यहाँ सर्च करना है myinstant.com, पहले वाला ये वाला वेबसाइट। उसके बाद आपको यहाँ आएंगे तो आप सर इंटर होने के बाद यहाँ सब कुछ आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। जितने सारे फ़नी जो है रिंगटोन है सब कुछ यहाँ को देखने को मिल जाएगा। मैं एक दो ऑन करके दिखा देता हूँ मैं आपको। चलो कोई सा भी आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। हाँ, अगर आप क्लिक करेंगे नीचे आएंगे तो आप यहाँ देखो डाउनलोड MP3 का, या शेयर भी कर सकते हैं। सो यहाँ से आप डाउनलोड में क्लिक करके डाउनलोड कर लेंगे। बाकी आपका जो है कोई सा वीडियो में आप यूज कर सकते हो, कोई भी कॉपीराइट आपको नहीं देखने को मिलेगा। ठीक है, अच्छा ठीक है, समझ गया। रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ, अभी मजा आएगा ना भिड़ो।